dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this to us. इसके सामने की तरफ देखिए तो आपको मिल जाएगा USB डाटा सिंक केबल 2.4 एम्पियर लिखा हुआ मिल जाएगा। गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर्स लिखा गया है और अंडरस्कोर में लिखा गया है क्विक चार्ज इजी सिंक डाटा केबल एंड आपको ये सब लिखा गया है। एंड इधर आपको साइड में देखा तो गाइस आपको साइड में fonocard.com लिखा गया है एंड fonocard का ब्रांडिंग दे रखा है जो कि काफ़ी अच्छी बात लगी। और आप जैसे कि आप सभी देख पा रहे होंगे, इधर आपको फोकस करके दिखा देता हूँ। तो गाइस आपको सामने की तरफ ऑलाई भी लिखा गया है एंड पीछे की तरफ देखा तो गाइस आपको पीछे की तरफ देखने को मिल जाएगा USB डाटा सिंक केबल, सिंक डाटा इन्फॉर्मेशन 2.4 एम्पियर 1.0 मीटर लॉन्ग केबल एंड सारी स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएगी। एंड इसकी प्राइसिंग जो है 179 रुपीज़ दे रखी है बॉक्स के ऊपर, बट जो अब जो है इसकी प्राइसिंग 199 के अराउंड होगी। प्राइसिंग जो है फ्लक्चुएट होती रहती है। साइड में आपको देखा तो गाइस आपको साइड में देखने को मिल जाएगा USB डाटा सिंक केबल और एक QR कोड मिल जाएगा और ब्रांडिंग जो है सिंबल इसका मिल जाएगा। एंड आप फटाफट करते हैं ओपन, और कुछ तो खास नहीं है बॉक्स में, और फटाफट कर लेते हैं बॉक्स को ओपन। जैसे आप देख सकते हो सामने की तरफ ऐसे कुछ बॉक्स दे रखा था। तो भाई बॉक्स को ओपन करने के लिए हमने सिंपली ऊपर से इसको फ्लैप करा है एंड इसको हम निकाल लेते हैं फटाफट, और जैसे कि निकाल लेते हैं फटाफट। अपनी जो USB केबल को अनपिन फाइनली कर लिया है, इसको फेंक देते साइड में। एंड आज तो काफ़ी बड़ी लेंथ देखने को मिल जाएगी जो कि कैमरे के फ्रेम में कवर नहीं हो पा रही। एंड आज तो काफ़ी जो है काफ़ी इजी लेंथ है एंड काफ़ी लंबी लेंथ है जो कि काफ़ी अच्छी रहने वाली है। तो वही आप देख सकते हो सामने से आपको सिंपली C टाइप का कनेक्टर मिल जाता है जो कि C टाइप नहीं है, नॉर्मल माइक्रो USB पोर्ट है। एंड आज देख सकते हो कैसा जो है गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर मिल जाएगा। गोल्ड प्लेटेड काफ़ी अच्छा है 200 रुपये के अंदर। एंड आप देख सकते हो पीछे की तरफ और ऐसा कुछ है। एंड आप देख सकते हो दूसरी वायर आज दिखाऊँ आपको fonocard की भी जो ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। आपको fonocard की ब्रांडिंग के साथ में सिंबल देखने को मिल जाएगा fonocard का। एंड गोल्ड प्लेटेड है ये भी, और काफ़ी अच्छी बात है 200 रुपये के अंदर, और दोनों काफ़ी अच्छी लग रही है। देखो CD टाइप की लुक काफ़ी मुझे अच्छी लगी एज रिगार्डिंग दिस। तो आज तो काफ़ी मोटी वायर है। सो गाइस एज रिगार्डिंग माय फाइनल ओपिनियन, ये जो मुझे fonocard की जो USB केबल लगी काफ़ी अच्छी लगी है, काफ़ी अच्छी चार्जिंग दे रही थी। और 2.4 एम्पियर का जो चार्जिंग है सही दे रही है, क्योंकि देखो बॉक्स में 2.4 एम्पियर जो है चार्जिंग का लिखा गया था, और वैसे भी 2.4 एम्पियर दे रही है। जो Xiaomi का चार्जर होता है या फिर कोई भी Samsung का चार्जर होता है मेरे हिसाब से उससे तो पक्का फास्ट चार्जिंग दे रही है, क्योंकि देखो माइक्रो USB पोर्ट होता है, क्योंकि देखो Note 5 Pro में नॉर्मल पोर्ट दे रही है चार्जिंग का, तो आप उससे चार्जिंग पे लगाते हो और उससे चार्जिंग करते हो, इससे काफ़ी अच्छी चार्जिंग दे रही है। और मुझे काफ़ी जो पर्सनली अच्छा लगा ये इसकी USB केबल, और लेंथ काफ़ी अच्छी है। अभी मैं पीछे रखी हुई लेंथ जो USB केबल है आपको दिखाऊं, इधर देखो आप जैसे काफी बड़ी लेंथ है, जैसे कि वीडियो में भी कवर नहीं हो पा रही, काफी बड़ी लेंथ है। देखो USB कनेक्टर है और ये USB केबल है। अनबॉक्सिंग आपको दिखा दी पहले वाले पार्ट में, और काफी बड़ी है यार, और लेंथ देख सकते हो तो काफी मोटी है। देखो वायर काफी मोटी लगी है, और काफी देखो अगर आप ऐसे खींचोगे कितना भी जोर लगा लो ऐसे इतनी जल्दी नहीं टूटेगी। और अगर आप ज्यादा क्या बोलो, अगर ज्यादा टाइम लगाओगे, ज्यादा जोर लगाओगे तो यार काफी जल्दी टूट सकती है। वैसे तो काफी मोटी लेंथ है, औरों से कंपेयर करें तो काफी मुझे मोटी लेंथ लगी इस वायर की, और काफी लॉन्ग लास्टिंग कह सकती है, काफी टाइम चल जाएगी जो ओपिनियन। तो मुझे जो चीज है पसंद नहीं आई। और USB केबल थी, आप सोच रहे हो भाई एक USB केबल की अनबॉक्सिंग क्यों बनाई, तो भाई 200 रुपए के अंदर USB केबल लेना काफी मुश्किल रहता है, और ये भी डिसाइड करते हैं कौन सी 200 के अंदर बेस्ट रहती है, वो भी ऑनलाइन। ऑफलाइन तो देखो सभी ले लेते हैं, ऑफलाइन तो आप 100 की ले सकते हो, 50 की ले सकते हो, 150 तक ले सकते हो, बट 200 रुपए की ऑनलाइन लेना काफी मुश्किल रहता है। और आप सभी की आपकी हेल्प हो सके और काफी अच्छा आप अपने चॉइस ले सके, ओपिनियन ले सके अच्छी USB केबल लेने का, इसलिए मैंने वीडियो बनाई है। और आज तक मैंने अपने चैनल पे कोई भी अनबॉक्सिंग रिव्यू नहीं डाली थी इस USB केबल के रिगार्डिंग, कोई USB केबल मैंने नहीं डाली थी अपने चैनल पे कोई भी रिव्यू करने के लिए, तो इसलिए मैंने इसको लिया है एंड मुझे काफी पर्सनली पसंद आई। तो गाइस आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को एंड करने से पहले आपसे पूछना चाहूंगा कि गाइस मैं अभी वीडियो अपलोड करता हूँ कुछ 12:30 बजे के 2 बजे के करीब, तो रोज जब मतलब वीकेंड सैटरडे संडे आता है तो मैं जब भी वीडियो अपलोड करता हूँ उसी टाइम मुझे वीडियो अपलोड करने का टाइम मिलता है। अनबॉक्सिंग में पहले बना के रखता हूँ मैं
वीडियोस वगैरह की, बट जो टाइम मिलता है मुझे 12:30 से 2 का मिलता है, यानी कि आफ्टरनून मिलता है वीकेंड्स वगैरह में। तो यार आप एक थोड़ा डिसीजन दो, या फिर एक छोटा सा अपने हिसाब से वोट देके बता दो। ऊपर आई सेक्शन में बोल दे रहा हूँ कि यार आपको कौन सा अपलोड टाइम चाहिए और आपको हफ्ते में कितनी वीडियो चाहिए, हफ्ते में 2 वीडियो चाहिए, 3 वीडियो चाहिए, और इस हिसाब से आप बता सकते हो 5 से 6 बजे शाम को चाहिए या फिर दोपहर को चाहिए 12 से 2 के बीच में। तो जरूर बताना यार वोट करके। और अगर आप 5 से 6 लोग हैं तो क्योंकि हफ्ते में 3-4 वीडियो आ जाएगी, क्योंकि मैं 5 से 6 काफी मतलब स्पेयर होता हूँ, काफी खाली होता हूँ, और मैं उसमें अपलोड कर सकता हूँ वीडियो, आप देख सकते हो, मतलब हफ्ते में 3 वीडियो देख सकते हो। अगर आप 12-2 चूज करोगे तो मैं काफी मुश्किल होगी देने के लिए। तो बस यार वीडियो करते हैं, लाइक कमेंट से सब्सक्राइब कर देना। वीडियो लेंथ काफी बड़ी होने वाली है, तो लेंथ होगी बड़ी, तो लाइक कमेंट से सब्सक्राइब कर देना, अपने चैनल सब्सक्राइब मुझे जल्दी सब्सक्राइब कर देना, और इस वीडियो को शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ में, ताकि आपको पता लग जाए कि 2.4 एम्पियर की चार्जिंग केबल भी आती है 200 रुपए के अंदर, और काफी अच्छी चार्जिंग करती है, सभी को पता लग जाए। और बस वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना कैसी लगी वीडियो। तब तक जय हिंद, धन्यवाद एंड बाय बाय, टेक केयर।